अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जहांज़ेब अब्बास और आज मैं प्लेटेक की नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूं। तो आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने लगा हूं वो है एक XPG का गेमिंग कीबोर्ड। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसका रिव्यू मैं आपको देता हूं। तो ये XPG स्मॉनर गेमिंग कीबोर्ड है। इसकी आप पैकिंग देख सकते हैं, कितनी खूबसूरत तरीके से उन्होंने इसको पैक किया हुआ है। इसमें जी ऊपर लिखा हुआ है इसके RGB लाइटनिंग है, इसमें मैग्नेटिक रिस्ट रेस्ट है, मीडिया कंट्रोल्स हैं, USB पास थ्रू पोर्ट है और 9 रिप्लेसेबल की कैप्स हैं। तो आएँ अब इसको अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। ये इसकी कीज़ हैं एक्स्ट्रास रेड कलर में। अगर आप इसको रिप्लेस करना चाहें तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। और ये देखें क्या खूबसूरत कीबोर्ड डिज़ाइन है इनका। खूबसूरत फिनिशिंग के साथ। तो आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये XPG का गेमिंग कीबोर्ड है। इसके साथ साथ ये इसका आर्मरेस्ट है और ये एक यूज़र मैनुअल है जो कि हर प्रोडक्ट के साथ आता है। तो आए अब मैं आपको इसका रिव्यू देता हूं और आपको चेक करके बताता हूं कि कैसा है ये कीबोर्ड। तो गाइस ये है XPG का गेमिंग RGB कीबोर्ड मैकेनिकल कीज़ के साथ। इसका मैं अभी आपको रिव्यू दूंगा। इसमें आर्मरेस्ट है इसका, ये मैं आपको दिखाता हूं। तो ये इसका बहुत ही खूबसूरत आर्मरेस्ट है, बहुत ही सॉफ्ट कुशन के साथ और इनका लोगो XPG का इसके डिज़ाइन के साथ। और ये मैग्नेटिक रिस्ट रेस्ट है, बिल्कुल सिंपल है इसको अटैच करना। ये देखें जैसे मैंने आपके सामने इसको अटैच किया है। और बहुत ही सॉफ्ट कीज़ हैं इसकी, मैकेनिकल कीज़ हैं। अब मैं आपको इसको ऑन करके इसको यूज़ करके दिखाता हूँ। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको ये कीबोर्ड ऑन करके दिखाया है, बहुत ही खूबसूरत RGB लाइटनिंग के साथ ये कीबोर्ड है, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। अब मैं आपको इसके स्पेक्स के बारे में बताता हूँ। चेरी MX RGB की स्विचेस हैं इसके, 7 प्री डिफाइंड RGB मोड्स हैं इसके, जो कि मैं अभी आपको चेंज करके दिखाऊंगा। मैग्नेटिक रिस्ट रेस्ट जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया। मीडिया कंट्रोल की है इसमें, मैक्रो कीज़ हैं। मीडिया कंट्रोल की ये है, इससे आप वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। इससे आप अपना वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। 100% एंटी घोस्टिंग कीज़ हैं इसमें। सैंड ब्लास्टेड एल्युमिनियम फ्रेम है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी दिखाया था जब मैं इसको अनबॉक्स किया था। इसकी डिटेल आप देख सकते हैं, कितना खूबसूरत डिज़ाइन किया गया है। और इसमें USB पास थ्रू है और इसमें इसके साथ साथ 9 रिप्लेसेबल रेड कीज़ हैं, की कैप्स, जो कि आप अपनी मर्ज़ी से रिप्लेस कर सकते हैं जब आप चाहें। तो व्यूअर्स मैं आपको अब इसके 7 लाइटनिंग इफेक्ट्स के बारे में बताता हूँ। FN प्रेस करके 8 प्रेस करेंगे, ये इसका मोड है एक। आई होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आप इस कीबोर्ड को बाय करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उस पर जाके आप इसको बाय कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में मुझे बताएं
कि आप मज़ीद कौन से प्रोडक्ट का रिव्यू देखना चाहते हैं। थैंक यू सो मच।